हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय कॉर्ड्स किचन। आज मैं आप सब लोगों के लिए बना रही हूँ बटर पनीर मसाला। तो देखिए फिर इसे कैसे बनाया जाता है। पनीर बटर मसाला बनाने के लिए हमने ये अमूल का बटर लिया है, हमने एक टिक्की मक्खन की पूरी, और ये 3 प्याज है और 3 ही टमाटर है। बिल्कुल इनको बारीक नहीं पीसा मैंने, थोड़ा दरदरा ही रखा है, चॉपर में चॉप करा है इसको मैंने। और ये पनीर है, इसको मैंने हल्का सा ऑयल में फ्राई कर लिया। और ये जीरा आधा चम्मच, ये खड़े मसाले हैं 4 छोटी इलायची है, लौंग है, और ये अदरक लहसुन है जिसे भी मैंने दरदरा पीसा हुआ है। और इसमें आधा चम्मच है हल्दी और 1 चम्मच देगी मिर्च, रेड चिली पाउडर जिसे कहते हैं, ये नमक स्वाद अनुसार है, और 2 चम्मच इसमें हम दही डालेंगे, और 1 चम्मच बेसन और कसूरी मेथी, और 3 चम्मच डालने हैं इसमें सूखा धनिया, और 1 चम्मच गरम मसाला। मैंने पहले इसमें थोड़ा सा ऑयल लिया ताकि मक्खन ना जल ना जाए। इसमें मैं डाल रही हूँ खड़े मसाले। सबसे पहले इसमें डालेंगे जीरा, 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है, और हरी मिर्च भी साथ में है। इसमें जाएगा कटा हुआ प्याज जो मैंने चॉप करके रखा हुआ। और प्याज का हमारा कलर थोड़ा सा चेंज हो गया जैसा कि आपको दिख रहा है। अब इस स्टेज पे हम इसके अंदर 1 चम्मच बेसन डालेंगे। इसमें डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच देगी मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, 3 चम्मच है सूखा धनिया, और ये आधा चम्मच गरम मसाला, और एक कसूरी मेथी आधा चम्मच, बाकी बाद में डालेंगे। थोड़ा सा इसके अंदर हम पानी डालेंगे। प्याज का मसाला हमारा सारा भून चुका है इसमें, जैसा कि आपको दिख रहा है कलर, क्योंकि मसाले में भी थोड़ा सा तेल छोड़ दिया है। इस स्टेज पर हम इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर भी बड़े साइज के हैं। फाइनली लास्ट में इसमें 2 चम्मच दही डालूंगी। दही खट्टी ना हो, फ्रेश होनी चाहिए दही। दही डालने के बाद इसे अच्छे से स्पीड से हिलाना है ताकि दही फट ना जाए।
हल्का रोस्ट किया हुआ पनीर था मैं डाल रही हूँ। थोड़ा सा इसके अंदर पानी डालेंगे ताकि मसाले जो हैं अच्छे से पनीर में मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, बटर पनीर मसाला हमारा रेडी है। अब सर्व करने का टाइम है।